देश में भाषाएं कितनी बोली जाती हैं? मुझे नहीं मालूम। हमारे देश की आबादी क्या है? मैं नहीं जानता। देश का राष्ट्रगीत क्या है? मैं सब कुछ जानता नहीं हूँ। जब तुझे इस देश का इतिहास नहीं मालूम, भूगोल नहीं मालूम, कल्चर नहीं मालूम, अपने आप को नेता कहता है? तुम कौन होते हो? मैं इंडियन हूँ, इंडियन। चौकीदार। हाँ, चौकीदार, चौकीदार। चला मत, नहीं तो ये केस यही रफा दफा कर दूंगा। ना तारीख ना सुनवाई, सीधा इंसाफ। तुम्हारा नाम क्या है? नाम क्या है आपका? परमवीर सिंह ढिल्लों, द शेर, द बब्बर शेर। 56 इंच, इसके तो 4 इंच की छाती नहीं है। चिल्लाना है जितना चिल्लाना है चिल्लाओ, कोई फर्क नहीं पड़ता। जब ये 2.5 किलो का हाथ किसी पर पड़ता है ना, तो आदमी उठता नहीं, उठ जाता है। गलती कर दी, गलती कर दी। अगर दोबारा तूने ऐसी गलती की मैं गलतियां करता हूं। तो तेरा वो हश्र करूंगा कि तुझे अपने हाथों से अपनी जिंदगी फिसलती हुई नजर आएगी। ये कायर है, कवर्ड है, डरपोक है। मजाक समझ रहे हो क्या तुम लोग? ब्लडी इडियट्स। आओ भैया, अब दिखाएंगे तुम्हें। अगर मुझे गुस्सा आ गया ना, तो मैं ऐसी धुलाई करूंगा, ऐसी धुलाई करूंगा कि ना कोई दवा काम आएगी और ना ही दुआ। 2 साल के अंदर नया नारा चला, सुनिए। चौकीदार। अशरफ अली, अशरफ अली। सॉरी सॉरी सॉरी। ये कहां फंस गए, क्या हो गया? ये करिए जो करना है आपको।